नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विलास और सौम्य जी की पाठशाला में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे सूखी या गीली खांसी के उपाय के बारे में। जी हाँ, घरगुती उपाय के बारे में। आयुर्वेद में घरगुती उपायों के बारे में बहुत सारी जानकारी, बहुत सारी चीजें हैं। तो उसी में से आज हम एक रेसिपी जानेंगे खांसी की। तो अगर हम घर पे हैं और खांसी बहुत तेज है और हमें डॉक्टर के पास नहीं जाना है, घर पर ही आयुर्वेद के जरिए हमें अपनी खांसी को ठीक करना है, तो जटिल से जटिल खांसी को भी ठीक करने के लिए एक घरगुती उपाय जो मैं आज आपको बताने जा रहा हूं। तो आपको सिर्फ इतना करना है कि घर में एक छोटे से अदरक का टुकड़ा लेना है और उसी मात्रा में तुलसी के कुछ पत्ते लेने हैं। जी हाँ, तुलसी के फ्रेश पत्ते आपको तोड़ के लाने हैं, वो पत्ते लेने हैं और आपको उनको पीस कर उनको कूट कर उसका रस निकालना है। जी हाँ, उसका रस निकालना है और उसमें थोड़ा सा 1 चम्मच या आधा चम्मच पानी डाल दीजिए, जिससे वो रस थोड़ा सा आराम से निकल सके और आपको कूटने के बाद वो रस अच्छे से निकल पाए और आपको ज़्यादा से ज़्यादा उसमें से रस आपको मिल सके। उसके बाद उस रस को अलग करके उतने ही मात्रा में थोड़ा सा फ्रेश शहद उसके अंदर आपको डालना है, मिक्स करना है और उसे पी जाना है। जी हाँ, ये उपाय आपको कम से कम दिन में 3 बार और जब तक खांसी है तब तक आपको कम से कम 2 से 3 दिन आपको ये उपाय करना है। तो देखिएगा, आपकी जटिल से जटिल खांसी तुरंत ठीक हो जाएगी और आप भी मानेंगे कि आयुर्वेद सबसे बेस्ट है। हाँ, इसमें थोड़ा समय जरूर लगता है मगर खांसी जड़ से खत्म हो जाती है। तो आप घरगुती ये इलाज कर सकते हैं। आपको डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं है, आपको उनकी वो दवाइयाँ खाने की जरूरत नहीं है। आप घर पर ही अदरक, तुलसी और शहद के जरिए अपनी खांसी ठीक कर सकते हैं। और जो बाहरी दूसरी दवाइयाँ रहती है वो सेहत खराब भी कर सकती हैं, मगर ये अदरक, तुलसी और शहद ये हमारी सेहत कभी खराब नहीं करते, ये हमारे सेहत के लिए भी फायदेमंद ही है। तो हम इन्हें खाकर भी बीमार नहीं पड़ेंगे, ये हमारे लिए अच्छी चीज़ है। पेट भी साफ हो जाता है इससे। तो आप ये घर पे खांसी का ये इलाज जरूर करिए। घरगुती इलाज है और आयुर्वेद का इलाज है। आज के लिए बस इतना ही था। जय हिंद, वंदे मातरम।